तो आज जो गाय हम दिखाएंगे ये बिक्री के लिए ये है? बिक्री के लिए है भाई। ठीक है, क्या कुछ पूरी जानकारी है एक बार भाई साहब 30 टाइम काविंग करेगी। तीसरे ब्यात में बच्चा सेकंड टाइम में 14 से 15 किलो दूध दे रखा है। दूसरे ब्यात में 14 से 15 किलो दूध। हाँ जी। तो अभी कितना समय बचता है बच्चा देने में? ये 30 तारीख को 9 पूरे कर लेगी। 30 तारीख को। हाँ। आज वीडियो हम लोग 23 तारीख को 23 कवर कर रहे हैं, यानी कि एक हफ्ते का समय बचता हाँ है। जी। तो ज्ञापन किससे करा रखा है, कोई जानकारी? वो सर पंचायती नंदी से है भाई। पंचायती नंदी से इसको प्रेग्नेंट करा हाँ। रखा है। अभी जैसे कोई लेकर के जाए तो ज्ञापन में किस तरह की ओट गारंटी वारंटी? ज्ञापन में जी सारी डाल की ओट है। सारी तरह की। हाँ, थन की, पाछे की, हाँ, सब की ओट है। सब तरीके की ओट रहेगी। हाँ। तो कंडीशन क्या रहेंगी, किनको देना पसंद करोगे गाय? देना उनको पसंद करेंगे, एक तो हरियाणा में, एक तो हरियाणा में देनी है, ठीक है। और जो नया डेयरी फार्म लेना करना चाहता हूँ उसके लिए है। अच्छा, हाँ जी। तो शानदार जो ज्ञापन, जो गाय, जो गोदन है, वो आप सब किसान भाइयों के सामने लेकर के आए हैं। और गायों के प्रति भी किसान भाइयों की, हमारे जो हरियाणा प्रदेश के हैं, उनकी काफ़ी जो रुचि है वो बढ़ती जा रही है। 2-3 वीडियो पहले भी हम लोगों ने कवर करी, अच्छी और उन्नत क्वालिटी का जो गोदन है उसमें दिखाया था। तो सारे जो गोदन है वो फाइनली अच्छी पूंजी में सेल हुए हैं। आज का फिर से जो गोदन है, जो गाय है, वो एक ऐसे डेयरी किसान के यहाँ से लेकर के आए हैं जिनका खरीद बेच का काम कम रहता है। 6 महीने में एक आध वीडियोज आती थी, लेकिन आज काफ़ी दिनों के बाद लगातार इसी महीने में बैक टू बैक दूसरी वीडियो भाई के यहाँ से लेकर के आए हैं। तो उम्मीद करूंगा जो वीडियो है वो आपको जरूर पसंद आएगी। आज का खास पशुधन पशुपालकों के बीच में डिस्ट्रिक्ट रेवाड़ी का गांव है रोजूवास, और दिनेश भाई के यहाँ से जो गाय है लेकर के आए हैं, बिल्कुल शराफत से भरपूर बच्चे आप देखिएगा, जैसे मर्जी इसके नीचे से निकल रहे हैं, हाथ फेर रहे हैं, थनों को मुंह लगा रहे हैं, इसको किसी तरह का कोई मतलब नहीं। शरीफ जबरदस्त जो गाय, हम्प क्वालिटी आप देख लो, सारे जो ब्रीड कैरेक्टर्स हैं वो ऑलमोस्ट इसमें मैच खाते हुए आप लोग देख भी पा रहे हो। तो आज की खास वीडियो सीधा दिनेश भाई के फार्म से, तो दिनेश भाई के पास लेकर के चलेंगे, तमाम तरीके की जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। दिनेश भाई नमस्कार। है नमस्कार भाई संदीप, कैसे हो भाई? ठीक हो? बढ़िया भाई, आपका हमारे फार्म पर पधारने पर धन्यवाद करते हैं। जी जी। तो दिनेश भाई कैसा काम चल रहा है? बहुत बढ़िया काम चल रहा है। बढ़िया काम चल रहा है। मेरे ख्याल में पहली बार ऐसा हुआ है कि महीने में लगातार 2 वीडियो भाई के यहाँ से पहली बार हुआ है ना? आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं था। तो पिछली गाय की जो वीडियो बना करके गए थे वो सेल हुई? वो सेल होगी भाई। सेल हो गई। कहाँ पे गई है वो? यहाँ गई है फरकनगर के पास गई है जी। फर्रुखनगर के पास जतीन फौजी जो भाई हैं, भाई साहब उनके फार्म पे गई है जी। तो बच्चा दे दिया उसने? ना अभी काविंग नहीं की भाई। अभी काविंग नहीं करी है, तो अभी मतलब और टाइम ले लेगी आराम से जी। कितने की सेल आउट करी? वो 1,09,000 रुपए की थी। 1,09,000 रुपए की। डिमांड प्राइस हमारा क्या था? उस डिमांड प्राइस 1,20,000 रुपए किए थे। हाँ। फिर वो फौजी के कारण, जैसे कि वो बोले भाई मैंने नई डेयरी की शुरुआत करनी है, हाँ। इसलिए उसको ऑफर कर दिया। जी जी जी। तो 1,09,000। फिर एक शर्त भी रखी भाई, वो कभी सेल करेगा तो मेरे को ही देगा वो। अच्छा, वो आपको ही देगा। तो ये बात आपकी ऑलरेडी हो चुकी है उसके। ठीक है। तो आज जो गाय हम दिखाएंगे ये बिक्री के लिए? ये बिक्री के लिए है भाई। ठीक है, क्या कुछ पूरी जानकारी है एक बार भाई साहब 30 टाइम काविंग करेगी। तीसरे ब्यात में सेकंड टाइम में 14 से 15 किलो दूध दे रखा है। दूसरे ब्यात में 14 से 15 किलो दूध। हाँ जी। तो अभी कितना समय बचता है बच्चा देने में? ये 30 तारीख को 9 पूरे कर लेगी। 30 तारीख को। हाँ। आज वीडियो हम लोग 23 तारीख को कवर कर रहे हैं, यानी कि एक हफ्ते का समय बचता है। हाँ जी। तो ज्ञापन किससे करा रखा है, कोई जानकारी? वो सर पंचायती नंदी से है भाई। पंचायती नंदी से इसको प्रेग्नेंट करा रखा है जी। तो गाय पे चलते हैं। थर्ड लैक्टेशन में, तीसरा ब्यात, मतलब तीसरा ब्यात, और बच्चे आराम से हाथ फेर करके दिखा रहे हैं, बिल्कुल शराफत से भरपूर, शालीन स्वभाव की, ठंडे स्वभाव की जो गाय है, जो गोदन है, वो आप देखिएगा। और टांगों के ठीक सटीक ऊपर बिल्कुल 90 डिग्री के एंगल पे जो हम्प की क्वालिटी है वो आप देखिएगा। जबरदस्त जो हम्प है इस गाय में, इस गोदन में आपको देखने को मिल रहा है। बात करें अडर की क्वालिटी की, तो बेहतरीन अडर क्वालिटी, जबरदस्त थनों के कूप, शानदार जो टिट स्पेसिंग है वो इस गाय में, इस गोदन में आप लोगों को देखने को मिलेगा। मीडियम हाइट की गाय है, और दिनेश भाई आराम से हाथ फेर रहे हैं, ये आप देखो। ये भी कोई भी बच्चा कोई भी आओ, शरीफ जबरदस्त जो शराफत से भरपूर जो गाय, जो गोदन है, आप लोग यहाँ पे देख भी पा रहे हो। तो एक हफ्ते का समय बचता है, और पंचायती जो नंदी है उससे इसको डायरेक्ट जो है ज्ञापन करा रखा है। तो चलने का तौर तरीका, जो रोब है, वो गाय में, गोदन में आप देखिएगा। अपनी क्रियात्मक ऊर्जा के लिए इसको जाना जाता है, और क्रियात्मक जो ऊर्जा है वो आप लोग यहाँ पे देख भी पा रहे हो। तो दिनेश भाई दूध अपना देखा वाला था?
हाँ देखा वाला था भाई। देखा वाला दूध था। अब की बार अगर ठीक ठाक रही तो क्या उम्मीद लगा करके बैठे हो? भाई 16 किलो दूध की उम्मीद लगा रहे हैं हम। 16 किलो दूध इसने देना भी हाँ चाहिए जी। अभी जैसे कोई लेकर के जाए तो गैबिड में किस तरह की ओट गारंटी वारंटी? गैबड़ में जी सारी डाल की ओट है, सारी तरह की, हाँ थन की पाछे की हाँ, सबकी ओट है, सब तरीके हाँ की जी। ओट रहेगी। हाँ। तो कंडीशन क्या रहेंगी, किनको देना पसंद करोगे गाय? देना उनको पसंद करेंगे, एक तो हरियाणा में, एक तो हरियाणा में देनी है, हाँ ठीक और है। जो नया डेयरी फार्म लेना करना चाहता हूँ उसके लिए है। अच्छा, हाँ जी। तो मतलब हरियाणा से बाहर बाहर यूपी के नहीं, पशुपालक यूपी अगर में फोन नहीं करें या राजस्थान के फोन करें ये या मेरी पंजाब तीसरी गाय है जी, हाँ। सारी हरियाणा में सेल करी है। सारी गाय आपने हरियाणा में ही हाँ। दिया, हरियाणा से बाहर देना मैं पसंद नहीं करते। हाँ पसंद नहीं करता तो उसका कारण क्या है, रीजन क्या है? ये हरियाणा में रहेंगी तो हरियाणा नाम रोशन करेंगी जी, जी और वहां जाके क्या पता यूपी में क्या कर दे, क्या वो हो जाए ठीक इसके है। साथ। तो कितने दिन हो गए इसको अपने फार्म पे आए पापा हुए? लेके आए थे, जैसे कि वो अपनी सेल हुई थी 13 या 14 तारीख, 14 को हुई जी थी, जी, तो आपा 16 को लेके आए थे इसको। 16 को, एक हफ्ते आपका फार्म पे आए हुए हाँ, इसको हो गया हो आराम गया से। भाई। ठीक है। तो पिछले ब्यात का बच्चा क्या था जिस मालिक से लेकर के आए? 2 बार जी बछड़ा दिया इसने, दोनों बार बछड़े हाँ। दिए। अब की बार देखो क्या इसका ये पिछली वाला बछड़ा था ना जी, वो दादरी की पंचायत लेके गई है, दादरी गांव की पंचायत हाँ। लेकर के गई है, ठीक है। पंचायती नंदी का था जी वो। जी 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 जी। तो जानकारी में से आ रखी है ये, हाँ जानकारी में से। ठीक है। बात करें दिनेश भाई कीमत मोलभाव, आपने इसको देना है, क्या कुछ मोलभाव करोगे? भाई साहब इसके आज के प्राइस है 88,000 रुपए। 88,000 रुपए में गाय दे दोगे? हाँ जी। ठीक है। मान सम्मान की कोई गुंजाइश? मान सम्मान देखो जी, कोई अच्छा बायर होगा उसके लिए मान सम्मान तो सबके लिए करना पड़ता है सबके लिए करना पड़ता है, बिल्कुल। तो शराफत से भरपूर गाय गोदन है, 88,000 रुपीज, 88,000 रुपए में आपको मिल रही है। एक हफ्ते का समय बचता है बच्चा देने में, और गैबिन की, फूल पाछे की, थानों की, हर तरीके की ओट जो गारंटी वारंटी है वो इसमें रहने वाली है। परमात्मा की दया से ठीक ठाक बच्चा दे दे, ठीक ठाक ये काविंग कर दे, तो कह रहे हैं 16 किलो जो दूध है वो गाय ने, गोदन ने निकालना चाहिए। अगर कोई डेयरी किसान भाई इसको लेकर के जाए तो घर में रखने के लिए के लायक जो गाय है वो, क्योंकि बच्चे आप देखिएगा इसको हाथ फेर रहे हैं, थनों पे मुंह लगा रहे हैं, नीचे से निकल रहे हैं। इस गाय को, इस गोदन को कोई मतलब नहीं। ब्रीड कैरेक्टर्स की बात करें तो जबरदस्त जो ब्रीड कैरेक्टर्स हैं इस गाय में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और 2 बार इसने काविंग करी है, तो दोनों बार जो बछड़े हैं उनको जन्म दिया। 88,000 रुपए कीमत, मान सम्मान की कोई गुंजाइश नहीं बचती, क्योंकि फिक्स प्राइस, फिक्स जो दाम है वो भाई ने रखा है। और जबरदस्त मेरे को इसमें लगा, थोड़ा सा माथे में पोल तो कम है, लेकिन हम्प की क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो जबरदस्त जो हम्प की क्वालिटी है वो इस गाय में देखने को मिलेगी। दिनेश भाई खिलाने पिलाने की बात करें, क्या कुछ खिला पिला रहे हो भाई अभी? गेहूं का दलिया है, बिनोले की खड़ है, बिनोले की खल है, हाँ, और यही कुछ दे रहे, और कुछ लेवटी बढ़ाने का कोई ना, ना, प्रोडक्ट? तेल दिया जी, दो बार अब तक। अच्छा, 2 बार अब तक तेल दिया हाँ, है, बस। ठीक है। तो और क्या कुछ कहना चाहोगे? चलो गाय तो आपने दिखा दी, पिछली गाय लेकर के आए वो भी जबरदस्त थी, ये गाय भाई ने दिखाई ये भी जबरदस्त है, और गाय के साथ साथ जो भाई स्माइल करते हैं वो स्माइल भी जबरदस्त है। और क्या कहोगे किसान भाइयों को, कोई मैसेज, कोई संदेश? भाई बस यही कहना चाहता हूँ कि कोई भी पशु लो तो आपने जांच के परख के ले, जांच परख करके हाँ। लो, ठीक है। हाँ, तो ब्याह जैसे अभी कि बहुत महंगे पशु हो रहे हैं भाई साहब। जी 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 जी। अब ब्याह तो 1 महीने 2 महीने बाद पड़ेंगे, 1-2 महीने बाद ब्याह पड़ने शुरू हो जाएंगे। तो अभी हम मार्केट में घूमते हैं, क्या क्या मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, कैसे कैसे पशुधन मिल रहे हैं, या फिर जैसे हम ढूंढ रहे हैं वैसा मिल नहीं पा रहे। हाँ जो मिल जाए उसके प्राइस बहुत अबाऊ है भाई साहब। अच्छा, प्राइस बहुत हाई है, हाँ, ठीक है। आज के दिन तो जी, जैसे कि हाँ हाँ, नॉर्मल आदमी के लिए तो पशु खरीदना बहुत ही महंगा हो गया है, बिल्कुल। अपनी घर की कटिया ही। पिछली वीडियो में जो गाय हमने दिखाई थी दिनेश भाई, उसमें हम आपको ये डाउट था लास्ट में मेरे को फोन करके भी बोल रहे थे कि यार रेट मैंने कहीं ज्यादा तो नहीं कर दिया, कभी ना बिके ये। अब उसको बेच के आपको क्या लगता है? वो भाई राम भाई का भी फोन आया था उस पे, तो राम जागरूक किसान से, वो क्या कह रहे थे? उन्होंने बोला भाई साहब कोई नहीं, आपने दे दी मगर अच्छे घर में गई है, हाँ, गाय तो बहुत रुपए की थी। बहुत रुपए की थी। हाँ, वो आपसे बात हुई जब वो वहीं थे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। तो मोबाइल नंबर की बात करें, क्या कुछ मोबाइल नंबर है भाई के? 9728191675 191675। और गांव है भाई का ये रोधवास जिला रेवाड़ी तहसील पालावास। तो पालावास से कितने किलोमीटर के डिस्टेंस? 6 किलोमीटर 7 किलोमीटर 6 से 7 किलोमीटर के डिस्टेंस पे बैठे हुए हाँ हो। जी। और लाला मोड़ है ये सारा मुश्किल ये रोडाई मोड़ है। रोडाई मोड़ है जी।
तो मेरे को लाला पहले गांव याद आ जाता है। लाला से हाँ, आगे अगला गांव है। हाँ जी। तो ये रोडाई तीन- से लगभग 3 किलोमीटर रोडाई 3 बोल। किलोमीटर के डिस्टेंस पे, हाँ जी। और रेवाड़ी से लगभग 20 मिनट का रास्ता है भाई, हाँ 16 किलोमीटर पड़ता है ना? हाँ। जी। तो और आगे पशु कैसे रहेंगे? चलो ये तो आपने गाय दिखा दी। भाई साहब आगे पशु बस अच्छे ही लाएंगे, कोई लाएंगे तो साफ शरीफ वाला ही लाएंगे, जी। नहीं तो लेने की घोटाले कर देंगे। कोई रहने ही देंगे। ना ना हाँ। जी। तो बड़ा बड़ा शुक्रिया दिनेश भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा भाई से मिलके। एक ही चीज मेरे को इस डेयरी फार्म की अच्छी लगी, जितनी बार भी वीडियोस, मुश्किल से दिनेश भाई आज तक हमने शायद 3 से 4 वीडियो बनाई होंगी 5 वीडियो साल बनाई की आपसे। हिस्ट्री में, है ना? चार 2 तो पहली देसी की जी थी। जी जी जी। एक वो जो पहली फर्स्ट टाइमर वाली थी रही, तो थी आई है बस। तो 4 वीडियो बनाई है, जितनी बार भी सिलेक्शन भाई ने दिखाया हर बार अल्टीमेट। गायों के मामले में उतरे तो गायों में भी मैं कहूंगा रुके रोले का जो गोदन जो गाय है वो देना पसंद करेंगे। शराफत से भरपूर जबरदस्त जो शालीन स्वभाव की गाय है, आज की खास वीडियो में अवेलेबल फॉर सेल। 88,000 रुपए इसका डिमांड प्राइस है। तो कमेंट्स के माध्यम से बताना कैसी गाय लगी, कैसा गोदन लगा। सारे भाइयों का वीडियो देखने के लिए बड़ा बड़ा धन्यवाद। सभी को मेरी तरफ से राम राम, नमस्कार, जय श्री राम।